पुणे में नकली कफ सिरप के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। रेडिनेक्स फार्मास्यूटिकल कंपनी का स्टॉक जब्त। मध्य प्रदेश और राजस्थान में खांसी की दवा से कई बच्चों की मौत की घटना के बाद महाराष्ट्र में एफडीए सतर्क हो गया और इस पृष्ठभूमि में एफडीए ने पुणे में एक बड़ी कार्रवाई करते हुए रेडिनेक्स फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा निर्मित खांसी की दवा का एक बड़ा स्टॉक जब्त किया है। एफडीए ने कंपनियों और दवाओं का निरीक्षण किया। बच्चों की मौत की घटना के बाद राज्य की खाद्य एवं औषधि प्रशासन ने राज्य में खांसी की दवा बनाने वाली कंपनियों की गहन जांच शुरू कर दी है।